हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ कि ठीक होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही ब्यूटीफुल ब्लाउज़ के बैक नेक डिज़ाइंस जो आपको क्लासी, स्मार्ट और स्टाइलिश लुक देंगे। अगर आपका ब्लाउज़ सिंपल है और आप उसे स्टाइलिश बनाना चाहती हैं तो इन डिज़ाइंस को मस्ट ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर आपके साथ डोरी के साथ, लूप के साथ, फैब्रिक की डिज़ाइनिंग के पिनटेक्स और कटवर्क स्टाइल में बहुत ज़्यादा प्यारे और स्टाइलिश से डिज़ाइन शेयर किए गए हैं जो ना सिर्फ आपके ब्लाउज़ को अट्रैक्टिव बनाते हैं बल्कि आपकी पर्सनैलिटी को भी इंक्रीज़ करते हैं। आप इन डिज़ाइंस को शमूल, सिल्क, कतान, जामावार और बनारसी फैब्रिक पर इजीली बना सकती हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर फ्रिल की डिज़ाइनिंग के साथ मोती, पर्ल्स की डिज़ाइनिंग के, बटन के साथ और गंजा फैब्रिक और नेट फैब्रिक के भी बहुत ही प्यारे और स्टाइलिश डिज़ाइंस मिल जाएंगे जिन्हें आप इजीली खुद भी क्रिएट कर सकती हैं और अपने टेलर से भी करवा सकती हैं। ये डिज़ाइंस आपके बोरिंग से ब्लाउज़ को एक बोल्ड लुक देंगे। तो अगर आप चाहती हैं कि आपका नेक्स्ट ब्लाउज़ कुछ डिफरेंट लगे तो इन डिज़ाइंस को मस्ट ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही ट्रेंडिंग से डिज़ाइंस हैं। आई होप आप लोगों को ये डिज़ाइंस बहुत ज़्यादा पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट में बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइंस कैसे लगे। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि कोई भी डिज़ाइन मिस ना हो। अगर आप इस तरह की डिज़ाइनिंग के मज़ीद आइडियाज़ देखना चाहते हैं तो आपको मेरे चैनल पर इसकी बहुत ही प्यारी और स्टाइलिश सी कलेक्शन मिल जाएगी। प्लीज़ मेरे चैनल का विज़िट कीजिएगा और तहरीम व्लॉग को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। वीडियो को देखते रहिए, एंजॉय करते रहिए।